বারাণসীর গঙ্গার ঘাট সৌন্দর্যায়ন সৌন্দর্যায়নে বরাদ্দ একচল্লিশ কোটি টাকা বারাণসীর গঙ্গার ঘাট সৌন্দর্যায়ন সৌন্দর্যায়নে একচল্লিশ কোটি বরাদ্দ কেন্দ্রের বরাদ্দের ঘোষণা কেন্দ্রীয় পর্যটন দপ্তরের গঙ্গার ঘাটকে আরও সুন্দর করে গড়ে তোলা হবে বরাদ্দের ঘোষণা কেন্দ্রীয় পর্যটন দপ্তরের গঙ্গার ঘাটকে আরও সুন্দর গড়ে তোলা হবে সেই উদ্যোগে একচল্লিশ কোটি টাকা বরাদ্দ কেন্দ্রের বারাণসীর গঙ্গার ঘাট সৌন্দর্যায়ন सौंदर्जयनो 41 कोटी टका बारात केंद्र देर सौंदर्जयनो 41 कोटी बारात दो केंद्र बारात देर घोषणा केंद्रीय पर्यटन दफ्तर में घाट पे आरती होती है ऐसी घाट पे आरती होती है इनमें से जो घाट पुराने हैं जो विशेषकर रेनोवेशन की जिसमें जरूरत है उन घाटों को प्रथम फेज में लिया गया है ऐसे करीब 6 घाट हैं और इन घाटों को रेनोवेट किया जा रहा है इसमें खास करके इसमें रेलिंग इन घाटों को कनेक्ट करना इसमें एक पाथवे जैसा बनाना टूरिस्ट आने वाले टूरिस्ट को उस पर बैठने के लिए स्टोन बेंचेस ये सारी चीज़ें उसमें हैं और इन घाटों को सौंदर्यीकरण कराने पश्चात इसका लुक भी चेंज होगा इसमें मजबूती भी आएगी इसका रेनोवेशन होगा और इसी को ध्यान में रखते हुए फर्स्ट फेज में जो, जो प्रोजेक्ट लिया गया है उसकी स्वीकृति शासन द्वारा हो गई है इसका एक विस्तृत डी बनाते हुए उसका टेंडर कराया जाएगा उससे पहले इसका प्रेजेंटेशन होगा और इसमें मान्य मान्य विधायक माननीय सांसद वगैरह से भी जो यहाँ दिन जनप्रतिनिधि हैं उनके समक्ष इसका प्रेजेंटेशन होने पश्चात डीएम कमिश्नर के अनुमोदन होने पश्चात इस कार्य को कराया जाएगा আমরা আপনাদের সামনে তুলে ধরছি বারাণসীর ঘাটে সেই চেনা ছবি এই গঙ্গার ঘাটকেই আরো সৌন্দর্য সৌন্দর্যনের জন্যে কেন্দ্রের বরাদ্দ একচল্লিশ কোটি টাকা গঙ্গার ঘাটকে আরো সুন্দর করে গড়ে তোলা হবে সৌন্দর্য একচল্লিশ কোটি টাকা বরাদ্দ কেন্দ্রের